मैं डॉक्टर विपुल कुमार मिश्रा आज आपको अपने YouTube चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। मैं आज आपको एक नई बीमारी कफ के बारे में बताने जा रहा हूं, जो कि ये एक एलर्जी की वजह से भी होता है, जो कभी कभार आदमी को पानी में भीग जाने से, ठंड की वजह से अक्सर लोगों को खांसी की शिकायत होती है। खांसी में मूलतः हमारे ट्रैकिया में इरिटेशन हो या लैरिंग्स में इरिटेशन जब होता है, उसकी वजह से हमको खांसी आती है और ये एलर्जी की वजह से होती है। लैरिंग्स के आगे ट्रैकिया होती है। ट्रैकिया के दो पार्ट होते हैं। एक ब्रैंकियल ट्यूब जो होती है लेफ्ट लंग्स में जाती है, और दूसरा जो होती है राइट लंग्स में एक ब्रैंकियल ट्यूब जाती है। तो हमारे लंग्स दो होते हैं, राइट लंग्स और लेफ्ट लंग्स। ब्रैंकियल ट्यूब जो होती है वो आगे चल के छोटी छोटी ब्रांचेज में डिवाइड होकर लंग्स में प्रवेश करती हैं, और इस तरह से हम आपको दो प्रकार की खांसी बताने जा रहा हूँ। एक ड्राई कफ के बारे में और एक स्पूटम कफ के बारे में। ड्राई कफ जो होता है वो पहला जो मेडिसिन होम्योपैथिक मेडिसिन है वो एकोनाइट पहली ठंडी लगने की वजह से, सर्दी हो जाने की वजह से फर्स्ट नाइट का कफ जो हो, पहले स्टार्टिंग का जो कफ हो, उसे एकोनाइट दिया जाता है होम्योपैथिक मेडिसिन। फिर उसके बाद अगर कफ पुराना हो गया है तो सल्फ़र का डोज देते हैं। सल्फ़र की मात्रा 30 में उसे देते हैं। फिर अगर पेशेंट को खांसते खांसते उसका चेहरा लाल हो जाए, चेहरा गर्म हो जाए, तो उसे बेलाडोना देते हैं। इग्नीशिया में भी पेशेंट जो होता है वो उसका खांसी जो होता है खांसते खांसते बढ़ जाता है। फिर ब्रायनिया होम्योपैथिक मेडिसिन खांसी में बहुत अच्छा काम करती है। ब्रायनिया में खांसते खांसते पेशेंट का गला सूखने लगता है, उसे गला तर करने के लिए उसे पानी लेना पड़ता है। तो पेशेंट खांसते खांसते जब पानी मांगे तो ब्रायनिया बहुत अच्छी दवा है। हायोसाइमस का पेशेंट, हायोसाइमस में पेशेंट जो होता है वो खांसते खांसते उसको लेटने पे खांसी बढ़ जाती है, एग्रावेशन होता है। जब कभी लेटने जाता है बेड पे, उसका खांसी बढ़ जाती है। फिर कलकेरिया अमोनियम आर्निका मांटाना भी खांसी की अच्छी दवा है। और कलकेरिया कार्ब में पेशेंट जो होता है वो मोटा होता है, थूल होता है, तो उसे कलकेरिया कार्ब कहते हैं। फिर स्पूटम वाली कफ आती है, जिसमें पेशेंट को खांसने के बाद बलगम निकलता है, स्पूटम निकलता है। तो इसमें एंटिम टॉर्ट में पेशेंट के दोनों लंग्स में लगता है कितना कफ भर गया है, बलगम भर गया हो, तो एंटिम टॉर्ट देते हैं। जब पेशेंट खांसेगा तो उसमें एक खड़खड़ाहट की आवाज़ गले के द्वारा आती है, क्योंकि गले में जैसे लगता है उसे पूरा कफ भरा हुआ है। फिर अमोनियम कार्ब देते हैं स्पूटम वाली खांसी में। ये भी काफ़ी पेशेंट का कफ से पेशेंट का लंग्स भरा हुआ होता है। फिर इपिकाक में पेशेंट जो होता है वो खांसते खांसते उल्टी कर देता है, वोमिटिंग कर जाता है, तो इपिकाक देते हैं। फिर हिपरसल्फ का पेशेंट जो होता है उसको रुक रुक करके खांसी आती है, धीरे धीरे आती है, तो उसे इपिकाक देते हैं। फिर कालीबाइक्रोम में पेशेंट का खांसी जो होता है सुबह 3 बजे के बाद वो खांसी निकलता है, और उसका स्पूटम जो होता है वो एक धागे की तरह होता है, धागा के तरह स्पूटम उसका बाहर निकलता है। फिर ड्रोसरा में पेशेंट खांसते खांसते वो कुत्ते वाली खांसी जैसे होती है, वो खांसते खांसते काफ़ी परेशान हो जाता है, उसे एक तरह से कुकुर खांसी भी कहते हैं। और नेट्रोम्यूर भी मेडिसिन होती है। नेट्रोम्यूर में पेशेंट का जो कफ होता है वो काफ़ी वाटरी साफ होता है। फिर पल्सेटिला का पेशेंट जो होता है उसकी बलगम जो निकलते हैं स्पूटम, वो पीले कलर का निकलता है। फिर रस्टॉक्स में जब पेशेंट पानी से भीग जाए या बरसात में कहीं भीग जाए, तो रस्टॉक्स कफ के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। इस तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन का कफ में बहुत अच्छा रोल है। इसके साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ।